आप मेरी बात माने या ना माने, मेरी बातों पे विश्वास करें या ना करें, लेकिन ईश्वर ने भी हमें, इस प्रकृति ने भी हमें एक नेचुरल एसी दिया है और इस नेचुरल एसी को हम पेड़ कह सकते हैं। जैसे ही हम इसकी छाँव में आते हैं, हमें बहुत अधिक तो नहीं, पर एक सुकून भरी ठंडक ज़रूर महसूस होती है। और इसके लिए हमें किसी भी प्रकार का बिजली बिल नहीं देना होता है। तो पेड़ बचाइए, पेड़ बचाइए।